हेलो गाइस, गुड इवनिंग। मैं बच्चों के लिए बताने जा रही हूँ साउंड ऑफ एट का यूज़ कैसे करना है। जैसे कि हमने लिखा है CMRBFHVTPS और उसमें एट लगाया है, तो एट का इसमें यूज़ करके हम सब बनाएंगे। देखिए कैसे। के एट, मैं एट, आर एट, रेट, बे एट, बैट, फे एट, फैट, है एट, वे एट, एट, टे एट, टेट, पे एट, पैट, से एट, सैट। तो इस तरीके से बच्चे जल्दी पढ़ना और बोलना